Good morning, students. How are you all? I hope you all are fine. Today we are going to continue our chapter 3, and the name of the chapter is the Northern Plains. Okay, and this is the chapter of EVS. Okay, Social Studies. So in previous class we have studied that what are Northern Plains. Northern Plains are in the south of Himalayas. So Northern Plain is in the south part of Himalayas. Okay, and they extend from Punjab in the west to Assam in the east, and they cover many states, and the states are Punjab, Haryana, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal and Assam, and Union territories of Delhi and Chandigarh also lie in these plains. Okay, we have studied that because these plain that is Northern Plain, they are very fertile, and the type of soil that are found here is called alluvial soil or alluvium. Okay, that we have studied in our previous class. So हमने क्या पढ़ा था, हमने ये पढ़ा है कि नॉर्दर्न प्लेन्स का मतलब क्या होता है. नॉर्दर्न प्लेन्स वो होते हैं जो हिमालयन रेंज है ना आपके, उसके साउथ डायरेक्शन में जो होंगे, जो साउथ डायरेक्शन में होंगे वो आपके जो है नॉर्दर्न प्लेन्स है. नॉर्दर्न प्लेन्स में जो है पंजाब जो कि वेस्ट डायरेक्शन में, ये वेस्ट है डब्ल्यू और ये ईस्ट होता है, ठीक है. तो जो वेस्ट डायरेक्शन में पंजाब से लेकर आसाम तक जो है आपका नॉर्दर्न प्लेन आता है, इसमें हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, असम, पंजाब, ये सभी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी दिल्ली और चंडीगढ़ भी आपके नॉर्दर्न प्लेन्स में आते हैं. ये जो प्लेन्स होते हैं बहुत ज़्यादा उपजाऊ होते हैं यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि जो भी नदियाँ हिमालय से निकलती है ना वो इन्हीं प्लेन में से होकर गुजरती है, और इस वजह से यहाँ की मिट्टी बहुत ज़्यादा उपजाऊ है, फर्टाइल है, ठीक है. और इस टाइप के सॉइल को जो यहाँ पे मिलता है, जो रिवर लेके आता है फाइन सॉइल को जिसमें सैंड होता है, सिल्ट होता है, उसको एलुवियल सॉइल या एलुवियम कहते हैं. ये आपका एक मैंने रिविजन करवाया है जो पिछली क्लास में हमने पढ़ा था, ठीक है. सो वी आर गोइंग टू स्टडी फ्रॉम हेयर इन टूडेज क्लास. दिस सॉइल इज सॉफ्ट, light and fertile. The northern plains have flat land surface. The length of the plains is 2400 kilometers and the width varies from 150 to 300 kilometers. So it is written here that the alluvial soil, it is very soft, lightweight and very fertile. Okay, this is the quality of alluvial soil. Now the northern plain, it is a flat land surface. Okay, it is not mountainous, it is flat land surface. Okay, like in Haryana we are, it is a plain land, it is a flat land. Okay, and its length, it is 2400 kilometers and the width, it is between 150 to 300 kilometers, ठीक है. तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो एलुवियल सॉइल होता है वो बहुत ज़्यादा नरम होता है, सॉफ्ट होता है, हल्का होता है, बहुत उपजाऊ होता है, ठीक है. यहाँ पे आप बहुत अच्छी अच्छी मीन्स क्रॉप्स जल्दी उगती है, बहुत ज़्यादा उपजाऊ है, ठीक है. नॉर्दर्न प्लेन्स ना बिल्कुल फ्लैट होता है, यानी कि फ्लैट, जैसे ये फ्लैट है, माउंटेनियस का मतलब पहाड़ी एरिया, पहाड़ी नहीं होता ये, फ्लैट होता है. फ्लैट का मतलब प्लेन लैंड सरफेस होता है इधर का, और इधर की जो लंबाई है, लेंथ का मतलब लंबाई, लेंथ का मतलब क्या होता है, जो लंबाई होती है वो जो है वो 2400 किलोमीटर है इन प्लेन्स की, ठीक है. और जो विड्थ है, विड्थ का मतलब चौड़ाई, वो वैरी कर सकती है 150 से लेकर 300 किलोमीटर के बीच में, ठीक है. तो जो लेंथ का मतलब ये यहाँ से लेकर, ये जो लेंथ होती है ना यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है. विड्थ का मतलब जो ये चौड़ाई होती है इसकी, ठीक है, वो जो है वैरी कर सकती है 150 से लेकर 300 किलोमीटर तक.
The three important rivers of this region are the Satluj, the Ganga and the Brahmaputra. These rivers divide the northern plains into three river basins. A river basin is an area watered by a river and its tributaries. The river basins of the northern plain are the Satluj Basin, the Ganga Basin, the Brahmaputra Basin. Okay, so it is written here that now in northern plains, there are three important rivers and the name of these rivers are Satluj, Ganga and the Brahmaputra. Okay, these rivers, what it do? It divide the northern plain into total three river basin. Okay, and the names are the Satluj Basin, the Ganga Basin and the Brahmaputra Basin. But what is a river basin? A river basin is an area watered by river and its tributaries. So it is an area where water comes by river and its tributaries. Okay, what is tributaries? Tributaries, it is a river or you can say it is a stream that flows into a large river or mainstream. So it is the meaning of tributaries. Okay, for example, let me show you this by drawing a figure. Suppose this is a river. Okay, and these are its tributaries. Let me draw this first. So suppose this is a very big or very, it is a main river. Okay, now some other small rivers, it will join or it will fall into this river. So this is called its tributaries. Okay, so tributaries. What is the meaning of tributaries? Tributaries are the small river that fall into the main river. Okay, so we call these small river tributaries of this main river. For example, Satluj is a main river and Bias river is one of its tributary. Okay, these all are tributaries, these three. Okay, and the river basin of northern plains are Satluj Basin, Ganga Basin and the Brahmaputra Basin. तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो alluvial soil जो है, ठीक है, वो बहुत ही soft, light और fertile उठती है, ठीक है, और हमने पढ़ लिया भी कि भाई जो इसकी length 2400 किलोमीटर तो लंबाई होती है और चौड़ाई 150 से 300 किलोमीटर तक होती है, ये अभी हमने पढ़ा है, ठीक है. तो मेन रिवर्स कौन से होते हैं नॉर्दर्न प्लेन में? वो होती है हमारी सतलुज, गंगा और ब्रह्मपुत्रा, ठीक है. तो ये अगर आप हरिद्वार गए हो तो आपने गंगा रिवर देखी होगी जिसमें आप सब डुबकी लगाते हो और गंगा जल भी बहुत लोगों के घर पे रखते हैं लोग, है ना, शुद्धि के लिए. तो वो गंगा, ठीक है. ब्रह्मपुत्रा और सतलुज नदियाँ भी यहाँ की तीन इंपॉर्टेंट रिवर है नॉर्दर्न रीजन की, ठीक है. ये क्या करती है नदियाँ, ये डिवाइड करती है यानी कि विभाजित करती है, बांटती है नॉर्दर्न प्लेन को तीन रिवर बेसिन के अंदर. अब उन तीन रिवर बेसिन का क्या नाम है? सतलुज बेसिन, गंगा बेसिन और ब्रह्मपुत्रा बेसिन. अब रिवर बेसिन क्या होता है? रिवर बेसिन वो एरिया होती है जिसको पानी कहाँ से मिलता है? रिवर से. और उनकी ट्रिब्यूटरीज जिस एरिया में पानी डालती है ना, उनको रिवर बेसिन बोलते हैं, ठीक है. जैसे कि मान लो ये एरिया है, मान लिया ये एरिया है, इसमें नदी या से और ट्रिब्यूटरीज से पानी आ रहा है, तो वो उसको हम क्या कहेंगे? रिवर बेसिन कहेंगे, ठीक है. अब यहाँ पे एक वर्ड है ट्रिब्यूटरीज, वो क्या होता है? ट्रिब्यूटरीज का क्या मतलब होता है? ट्रिब्यूटरीज का मतलब होता है भाई, मान लो कि एक स्ट्रीम है, ठीक है,
वो या कोई छोटी नदी है या रिवर है, वो बड़ी नदी के अंदर या मेन नदी के अंदर मिल जाती है ना, तो उसको ट्रिब्यूटरीज कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे पिक्चर देखो आप, ये वाली, ठीक है। मान लो कि ये एक मेन रिवर है, ये बड़ी नदी है, मान लो ये वाली, ठीक है। इसमें पानी ऐसे बह रहा है, ये एग्जाम्पल दे के बता रही हूँ मैं, ठीक है। अब इसमें एक छोटी नदी कई साइड से आ रही है, वो भी इसमें मिल गई, ये भी छोटी सी नदी है, ये भी इसमें मिल गई, ये भी छोटी सी नदी है, ये भी इसमें मिल गई। मान यानी कि छोटी छोटी या दूसरी नदियाँ जो मेन रिवर में मिल जाती है ना, तो ये मेन रिवर की ट्रिब्यूटरीज कहलाती है, छोटी छोटी नदियाँ, ठीक है। और जो फॉर एग्जाम्पल सतलुज मान लो अगर मेन रिवर है, तो उसकी एक ट्रिब्यूटरी का नाम है बियास, क्योंकि बियास जो है वो सतलुज में जाके मिल जाता है, ठीक है। तो ये था आज का टॉपिक, तो हम जो है नेक्स्ट क्लास में करेंगे सतलुज बेसिन के बारे में। ओके, सो इन टुडेज क्लास वी आर ओनली डूइंग अप टू दिस, इन आवर नेक्स्ट क्लास वी विल डू द सतलुज बेसिन। ओके, सो प्लीज रीड दिस चैप्टर एटलीस्ट 2 टाइम्स। थैंक यू सो मच, हैव ए नाइस डे, बाय।